भाई कमाल। तो यार ये मैप नंबर 3 मेरा दोस्त है, सारे रैंडम बंदे हैं। तो यार मेरा एंगल लगाया मैप तो 17 लाइव है। और 12 लाइव में बीच में से 4 हम में वहाँ पे हम ड्रॉप पे आए थे। यार फिलहाल हम अभी भी जोन में ही हैं। यार फिलहाल तो कोई बंदे मिल नहीं रहे। Let's go. फिर तो ज़्यादा बॉट ही थे गेम में, अब शायद बाकी रियल बंदे होंगे। तो हम नोवा गए थे, मैं और मेरा टीममेट नंबर 3। तो वहाँ पे जाके हमने बंदों से फाइट की। तो वहाँ पे 2 गोली लड़ गए थे, तो हमने कर दी। और बड़ा मज़ा आया था तब। हम मिलिट्री से सीधा नोवा चले गए थे, वहाँ पे बंदों को क्रैश करने 2 बार लड़ गए थे, हमने बीच में थर्ड पार्टी कर दी थी। यार बंदे तो जोन से ही मार रहे हैं शायद। अब जितने बंदे पड़े हैं 6 लाइक हैं और शायद और गाइस अभी तक तो कोई बंदा नहीं मिल रहा, इस वजह से हम जोन में बार बार गाड़ी चला रहे हैं। तो देखें या बंदा स्टॉप हो तो मार देंगे। हाँ जी क्या है यार, क्या मसला है? यार ये सीन है, फिलहाल तो कोई बंदा ही नहीं मिल रहा, हम तब के ढूंढ रहे हैं। पीछे ड्रॉप गिर गया। अब मैं अपने टीममेट को बताऊंगा, इसने पहले मेरे ऊपर बॉम्ब फेंके थे। I got supplies. तो गाइस यार मेरे साथ बहुत बुरा ग्लिच हो गया। मैंने M24 उठाई थी, तो ऐसा भाई मेरी M24। जोन से मर गए। तो यार गाइस 2 बंदे रह गए हैं और सारे बंदे तो जोन से मर रहे हैं। देख रहे वो भी जोन से मर गया। तो गाइस यार मेरी गेम तो लैग हो गई है यार, गेम मेरी बहुत बुरी लैग हो गई है। और गाइस एक ही बंदा पड़ा होप के वो मेरे पास आ जाए। और ये एंड चिकन डिनर विनर चिकन डिनर। गाइस चिकन डिनर हो चुका है। जो मेरा दोस्त है मोहित, उसने मार दिया, लेकिन मेरी गेम बहुत लैग कर रही है।
गाइस थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज। थैंक यू फॉर वॉचिंग।